एशिया कप 2023 के सुपर 4 मुकाबले कोलंबो में खेले जाएंगे। फाइनल मुकाबला भी कोलंबो के प्रेमदास स्टेडियम में खेला जाएगा। भारत वर्सेस पाकिस्तान का मैच 10 तारीख को खेला जाएगा। अगर उस दिन बारिश होती है या किसी भी कारणवश मैच नहीं होता है तो उसके लिए रिजर्व डे रखा गया है। श्रीलंका और बांग्लादेश के कोच इस बात से नाराज़ हैं क्योंकि उनके मैच में ये रिजर्व डे का ऑप्शन नहीं दिया गया है। एसीसी ने बोला है कि ब्रॉडकास्ट का दबाव है, इसलिए रिजर्व डे रखा है।